रात का सन्नाटा था। मोमबत्ती की हल्की रोशनी में एक नन्हा पप्पी कैट अपने ही प्रतिबिंब को देखकर हैरान रह गया। अचानक वह डर गया, मानो कोई अजनबी सामने खड़ा हो। अगली सुबह जब वह नाश्ता कर रहा था, उसके मन में एक अजीब ख्याल आया। काश मैं एक नन्हा सूअर का बच्चा बन जाऊं, तब तो जिंदगी मजेदार हो जाएगी। लेकिन तभी उसके पुराने दुश्मन चूहे आ धमके। उन्होंने उसका घर उड़ा दिया और उस पप्पी कैट का सपना भी टूट गया। तभी आसमान से एक रहस्यमयी लड़की बादलों पर उतरी। उसने उसे अपने हाथों में उठाया और धरती पर एक प्यारे सूअर के बच्चे के रूप में फिर से जन्म दिया।